नमस्कार फ्रेंड्स, इंदौरी स्वाद विथ माई मॉम में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे नमकीन मठरी मैदे की। तो सबसे पहले हम डो तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं ये 1 कटोरी मैदा ले लेती हूँ और इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक डाल देती हूँ और थोड़ी सी काली मिर्ची डाल देती हूँ इसमें, और अजवाइन डाल देते हैं। आप चाहे तो काली मिर्ची और डाल सकते हैं। नमक और काली मिर्ची आप अपने हिसाब से, चटपटे करने के हिसाब से डाल सकते हैं। और इन सभी को अच्छी तरह से मिला लेते हैं। और इसमें ये हमने जो मोहन का तेल लिया ये डाल देते हैं 1 चम्मच। और इन सभी को अच्छी तरह से आप मिक्स कर लीजिए हाथ से। देखिए, हमने यहाँ पर मोहन दिया इसलिए कि ये बहुत ही खस्ता बने और बहुत क्रिस्पी बने। और यहाँ पर इतना मोहन डालिए आपके हाथ से ऐसा आटा मुट्ठी बन जाए, इतना मोहन काफ़ी रहता है इसमें। और आप चाहे तो इसको दूध से भी मस सकते हैं और आप चाहे तो इसे पानी से भी मस सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी यूज़ किया है इसमें। आप थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिए इसको और इसका डो तैयार कर लीजिए। ये हमारा डो तैयार हो गया है। तो अब हम इसकी छोटी छोटी मठरी बना लेते हैं। इस प्रकार आप छोटी छोटी मठरी बना लीजिए। ये देखिए, इस प्रकार से सभी मठरियों को इस तरह से बना लीजिए। मैंने यहाँ पर सभी को छोटी छोटी लोई तोड़ के और इस प्रकार सभी मठरी तैयार कर ली है। अब हम इन्हें तलते हैं। हमारा तेल गरम हो चुका है। तो अब हम इसमें बिल्कुल मीडियम आंच पे हमने तेल गरम करा है, ज़्यादा गरम तेल नहीं करना है। और हम इस प्रकार से इसमें सभी मठरी डाल देंगे और इनको बिल्कुल मीडियम आंच पे तलेंगे और अच्छी गुलाबी होने तक तलेंगे, ताकि ये जले नहीं और अंदर से भी अच्छी तरह से सीख जाए। तो मैंने यहाँ सभी मठरियाँ डाल दी है और इसको बिल्कुल गुलाबी होने तक मीडियम आंच पे तलेंगे। अब हम इन सभी मठरियों को एक बार पलटी दे देते हैं ताकि दूसरी साइड से भी अच्छी तरह से ब्राउन हो जाए। देखिए, हमारी मठरी एक गुलाबी हो रही है। तो हम सभी मठरियों को पलट देते हैं। ये देखिए, हमारी मठरी ब्राउन होने लगी है और बहुत ही खस्ता बनी है हमारी मठरी, क्योंकि इसमें हमने मोहन अच्छा दिया है तो बहुत बढ़िया बनी है। ये हमारी सभी मठरियाँ बढ़िया तरह से तला चुकी है और अब हम इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए, हमने सभी मठरियाँ इसमें डाल दी है और अब हम इसे एक बार और पलटी दे देते हैं ताकि दूसरी साइड से भी अच्छी तरह से तला जाए हमारी। ये हमारी सभी मठरियाँ गुलाबी हो चुकी है और अब हम इसे निकाल लेते हैं। बहुत ही बढ़िया तरह से ये हमारी मठरी तला गई है। तो मैं इन्हें यहाँ पर निकाल लेती हूँ। अब हम इसमें मठरियों में थोड़ा सा नमक डाल देंगे ऊपर से और थोड़ी सी काली मिर्ची बरक देंगे। और इन सभी को अच्छी तरह से हम मसाला मिला लेंगे इसमें और फिर इसको प्लेट में सर्व करते हैं। यहाँ पर मैंने इसे बाउल में सर्व कर दिया है। आप एक बार अवश्य बनाइए और आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिए। धन्यवाद।